हेलो फ्रेंड्स, एपी इस चैनल में आपका स्वागत है। आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे। आप जानते हैं मौसम चेंज हो रहा है, इसमें सर्दी खांसी जुकाम होता है। फ्रेंड्स, आज हम छोटी सी रेसिपी बताएंगे। हमने ये 2 चम्मच भर के हमने काली मिर्च ली है, 2 पीपल हैं, 2 लौंग हैं। हमने इन्हें मीडियम गैस पे भून लिया था। इनको मीडियम गैस पे हमने पहले ही भून लिया था। अब हमने इनको पाउडर बना लेंगे। फ्रेंड्स, हमने देखो पीस लिया है। हमने 2 मिनट भूना था इसको बस। फ्रेंड्स, हमने पाउडर रेडी कर लिया है। अब हम बताएंगे किस तरह से लेना खाना है, किसको कितना देना है। अगर आपका 1 साल का बच्चा है या 2 साल का, 3 साल का, 4 साल का है तो हम इतना इसको मिला लेंगे हम। और इसमें इतना ही शहद डालेंगे, 1 चम्मच भर के यही वाली। और उसको 3 बार में देंगे हम इसको। चाहे 1 साल का बच्चा हो, चाहे 2 साल का हो या 3 साल का हो उसको। अगर आपका खाना 4 साल का, 5 साल का है, 6-7 साल का है तो हम इसको इतनी लेंगे, इतना लेंगे। और हम इसमें आधी चम्मच हम शहद डालेंगे और मिक्स करके सोते समय देंगे इसके। अगर बड़ा है तो हम थोड़ा और ज़्यादा लेंगे, इतना लेंगे, उसमें 1 भर के चम्मच डालेंगे शहद। देखो 1 चम्मच हमारा हो गया है ये। हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मैंने बताया था ना, 4 साल तक के बच्चे को, 1 से 4 साल तक के बच्चे को हम इसमें आधी चम्मच लेंगे, 1 चम्मच शहद लेंगे। इसको मिक्स कर लिया है हमने तो अच्छे से। अब हमें इसे 3 बार देंगे इसको, इसी चम्मच से। हम इस बच्चे को 1 साल का हो या 2 साल का हो या 3 साल का हो तो हम सुबह को देंगे थोड़ा सा, और सोते समय हम थोड़ा ज़्यादा देंगे। फ्रेंड्स, आपकी और आपके बच्चे की सबकी सर्दी खांसी ख़त्म हो जाएगी एकदम ज़बरदस्त। फ्रेंड्स, सर्दी खांसी के लिए, जुकाम के लिए रामबाण इलाज है एकदम से। ट्राई ज़रूर कीजिए। बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी बता रही हूँ मैं आपके लिए। मैंने अपने घर में खूब इस्तेमाल करती हूँ इसको। अब मेरे बच्चों को बनाना शुरू कर दिया, खवाना इनको। कि थोड़ी थोड़ी खांसी मालूम पड़ती है, इसलिए मैं पहले ही इंतजाम करने लगती हूँ, इसलिए बच्चों को स्वास्थ्य खराब ना हो। प्लीज़ फ्रेंड्स, एक बार ट्राई ज़रूर करें और रेसिपी को शेयर करें और लाइक करें। सब्सक्राइब कर, प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दिया करें। आप सब्सक्राइब नहीं करते हैं, आप एक बार रेसिपी तो ट्राई करके देखा करें आप। फ्रेंड्स, हमारी रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर करें और रेसिपी शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। थैंक यू।